नमस्कार दोस्तों, आप देखिए ये है टिटहिरी का अंडा। इसको हम लोग टच नहीं करेंगे क्योंकि टच करने से हो सकता है कोई इफ़ेक्ट पड़ जाए, और वन्य जीव को परेशान करना हमारा कोई मकसद नहीं है। बस हमने सोचा कि अगर मुझे दिखाया तो इसको दिखाया जाए। बहुत ही सुंदर है और बहुत खुली जगह पे, आप देखिए एकदम खुली जगह, ओपन जगह पे इसका अंडा है। यहाँ पे ये रहा इसका अंडा, और इसकी माँ और इसके जो रक्षक हैं वो इधर उधर कहीं गए हुए हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।